वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र के समस्त पूज्य गुरुजन, प्रबुद्धजन, अभिभावकगण, जनप्रतिनिधिगण, महिलाएं एवं बहनों तथा प्यारे छोटे छोटे बच्चों, आप सबों के श्री चरणों में कोटि कोटि चरण स्पर्श चरण वंदना। वारिसनगर विधानसभा क्षेत्र की आवाज आपके द्वार तक, आज का संदेश आप तक। असली हीरो जिन्होंने अपनी ताकत के इजहार के लिए जिस चीज को चुना है वो है कलम, जो यकीनन कर देगा व्यापक गंदगी को खत्म। यही तो हमारा क्षेत्र और प्रदेश के खातिर कसम। बढ़ा चुके हैं अपना कदम, तो आप क्यों पीछे हैं जनाब। पकड़ लीजिए कलम और तोड़ दीजिए सबका भ्रम। जय हो क्षेत्र की जनता, आपको कोटि कोटि स्वागतम। धन्यवाद।